यहाँ पे तुम्हें चेक करना है सबसे पहले कि ये कहीं इसमें लूज तो नहीं है, ऊपर नीचे तो नहीं हो रहा है, ये सीट इसमें फिक्स है कि नहीं है। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहीं से बनती है पंखे में। यहाँ पर इसकी सीट लूज होने के कारण ये वाला कवर ऊपर नीचे होने लगता है। उसके बाद पंखा तुम्हारा अधिकतर इन्हीं कारण के वजह से हमिंग करता है और पंखे में से आवाज़ भी आने लगती है। तो सबसे पहले तुम्हें यही चेक करना है कहीं ये वाला कवर जो है वो कहीं लूज तो नहीं है। तो चेक करते हैं इसमें कि इसमें ऊपर आप देख सकते हो इसमें यही प्रॉब्लम आ रही है। ये देख सकते हो अब इसमें कवर ऊपर नीचे हो रहा है। देखो कवर इसका प्ले है।